Good morning, everyone. I, Dr. Seema Kumari, on the behalf of Rabindranath Tagore University Faculty of Commerce, welcome all of you on the workshop on Business Model Canvas, organized by Faculty of Commerce, Management, Humanities, and Liberal Arts. As Ratan Tata says, no one can destroy iron, but its own rust can. Likewise, none can destroy a person, but its own mindset can. Your time is limited, so don't waste it living someone else's life, as Steve Jobs quoted. Now I request Dr. Sangeeta Johri, ma'am, to state a welcome words for our speaker. Over to you, Sangeeta, ma'am. Good morning. Am I audible, Seema? Yes. Fine. So, good morning to all of you. And I extend my welcome to Ankit sir, Head Ecosystem Development, NEN India, Southeast Asia, and MENA. I think I can make it out by his face and by his energy that he's going to deliver a very energetic talk today. Because so far we understood about the ecosystem and entrepreneurial ecosystem. We have to really understand this all business aspects. And today's session is dedicated to business model canvas. So even I'm waiting to learn things from Sir's side. And hearty welcome to you, sir, on behalf of Faculty of Commerce, Management and Humanities and Liberal Arts and from IIC RNTU in the capacity of President IIC. Namaste, sir. With this, I also extend welcome to Hanji, sir. And I hope, because I'm too excited for this topic, being a teacher, we should also have that quest in our mind to learn something new. So I'm also looking forward for a wonderful session from your side. So, and I extend a welcome to the IIC members, especially the convener, Dr. Kiti Maheshwari, and the vice president, Dr. Deepak Motwani, and the other IIC member on panel. I also extend a welcome to the deans and HODs of the respective departments who have joined in. I should not forget to welcome all the dear emerging aspirant entrepreneurs, all the dear students. We keep on saying them, sir, a little bit offbeat, I'm saying, we keep on saying them, attend this, it is mandatory, please be there and learn it. Now, this is the irony. Today itself in the morning, I was talking about a paper on the role of incubation center. So in that, I was really discussing upon that we have established the infra, we have established the ecosystem. The irony is that we are still looking for the awareness drive, the motivational drive that the student should have in. And when we compare this with our time, things are now really very easy to approach. But then what stops them to go forward? It is still a point to research on. So even then, we are keeping our spirits high. As a teacher, as in Vice President IIC Deepak sir, we are keep on haunting the students' mind and to learn and to be their own, you can say, destiny master. So with this, I think it's now time to have the words from Ankit sir and to look upon to this business model canvas. And also, in the beginning only, I wish all the students, all the participants, the productive 1 hour. And I'm sure that they will be definitely having some key takeaways on this session. So thank you, sir, and welcome to the RNTU family. Thank you. Thank you so much, ma'am. Now, without wasting much time, I would like to share the brief credential of our speaker today. Mr. Ankit sir is a Head Ecosystem Development, NEN India, South Asia and MENA Vadhvani Foundation. Ankit sir is a Head the Entrepreneurship Ecosystem Development Vertical for the NEN India, South East Asia, Philippines and Indonesia, and MENA Egypt region of Vadhvani Foundation, as it's a US-based philanthropy organization. Ankit sir was a part of executive committee at the Vibrant Gujarat Startup and Technology Summit 2018 and 19. He was also invited by Government of Gujarat to be a part of co-design team of an Accent seminar on the startup innovation and entrepreneurship held during the Vibrant Gujarat Global Investment Summit 2017. He was also an executive committee member of Vibrant Gujarat Startup Summit 2016 and spread-headed a national level grand challenge and conducted 25 roadshow in the city across the India.
Ankit sir was a gold medalist in MBA, FB and E from Nirma University, Ahmedabad, and holds a BE degree Electricals and Telecommunication from Pune University. Over to you, sir. Ankit sir, over to you. Great, thank you so much. First of all, good morning to everyone. Thanks, Deepak, for having me here. It's a pleasure to be part of this session and then interacting with the young aspiring entrepreneurs. Thank you, Dr. Seema. Thank you, Dr. Sangeeta, for the kind introduction. Doing our job to kind of, as you said, we have entire ecosystem and the infrastructure, and everyone is trying to ensure that we provide all the support. Same here at our side, building that infrastructure, making sure that it reaches out to the right people that are aspiring to become entrepreneurs and then eventually start and continue on their entrepreneurial journey. As you said, it's always a difficult task for, and currently in the last 1 year, we're inviting everyone and then keep asking them to be part of this and that session. It has actually become, kind of a mundane task on attending all these online sessions. But that's also the beauty, where now we don't have to look at the city-based or state-based resources. We now have the world is flat now, and everyone here has access to everyone around you. So there are pros, there are cons, and my suggestion to the young entrepreneurs here is take the best out of everything and keep progressing. So with that, let me quickly start on today's topic, which is we'll discuss about what is a business model canvas. But before getting into the business model canvas, I would like to kind of take some step back and also discuss on the overall journey. How does it look? And if you are able to see my screen, you can do a thumbs up using the emotions option, all of you. Also, if you have any questions, please use the Q&A option on the Zoom to write your questions, or you can put it in the chat and we will take up in the appropriate time, middle of the session or end of the session. Deepak or anyone else, if there are any burning questions, do stop me in the middle and then do ask that relevant question if related to any particular topic. Ankit, I think we can take the question at the end only. So the moderator will get the question and will share with you. Great. Right? And I also have one request, because a student from first year are also joining. So we will keep it bilingual. Keep it? We can keep the workshop in bilingual. Okay. Yeah. Okay. Sure. That means in English, sir. Sure. Understood. Yes. Mixed up Hindi and English. Understood. That's it. Yeah. Okay. So good morning to everyone again. We will, Abhi Ekbar, let us look at how does the overall startup journey looks like. So what do I have to do if I want to start a venture? Agar ek venture start karna hai, ek business start karna hai, so what are the various steps? And this is, I'm talking from a new age perspective. So the next 5 years, another 10 years, jo startups, ideas, businesses bahar aane wale hain, what cycle do they go in? And wo cycle ko dekhke, hum ek general journey kya hoti hai? Let us quickly spend 2 minutes here. First thing, sabse pehle, it is very important to understand and find yourself, find your interest, find your passion. So if you see the first box, jo aap dekh rahe, that is basically finding your flow. What I like to do, what interests me, and what I am passionate about.
क्या होता है, जैसे मैं इंजीनियरिंग करी है एंड आई विल गिव यू एन एग्जांपल, आई नेवर वांटेड टू डू इंजीनियरिंग बट आई वाज फोर्स्ड टू डू इंजीनियरिंग, बट देयर वर अदर थिंग्स दैट मुझे बहुत अच्छी लगती थी एंड दैट आई डिस्कवर्ड व्हाइल डूइंग द इंजीनियरिंग. सो सिमिलरली आप कॉलेज में आए हैं, सम ऑफ यू वुड हैव चोजन दिस एज योर करियर ऑप्शन, सम ऑफ यू वुड हैव, आपको देयर वाज नो अदर ऑप्शन बट दिस इज द ओनली ऑप्शन, सो वो भी हुआ होगा, विच इज ओके. ऑल वी हैव टू नाउ वर्क ऑन इज व्हाट डू आई लाइक एज अ पर्सन, मेरा इंटरेस्ट क्या है, मेरा पैशन क्या है, कुछ हॉबीज थी जो आप चाइल्डहुड में करते थे वो छूट गई हैं, तो कैन यू, आर यू स्टिल लुकिंग एट दोज हॉबीज, आर यू स्टिल लुकिंग एट दोज इंटरेस्ट एरिया, तो उसको समझना बहुत जरूरी है एज फार एज एंटरप्रेन्योरशिप स्टार्टअप इज रिक्वायर्ड. ऑल्सो अगर आप कोई भी करियर अपॉर्चुनिटी में आगे जा रहे हैं, फाइंडिंग योर फ्लो इज द वेरी फर्स्ट स्टेप एंड शुड बी द वेरी फर्स्ट. नाउ वंस यू आइडेंटिफाई आपको क्या अच्छा लगता है, आपको क्या इंटरेस्ट है, आप क्या पैशन, किसके लिए काम करना चाहते हैं ऑल योर लाइफ, बिकॉज योर करियर इज योर लाइफ, राइट? नेक्स्ट 30 years, 40 years इज वेयर यू विल स्पेंड मेजॉरिटी ऑफ योर टाइम डूइंग समथिंग, एंड वो काम करें जिसमें आपको, आप 40 साल आपके लाइफ के देने वाले हैं, तो वाई नॉट डू समथिंग विच इंटरेस्ट यू एंड नॉट विच इज फोर्स्ड ऑन यू. सो फाइंडिंग योर फ्लो इज फर्स्ट, एंड नाउ वेन यू डिसाइड दैट दिस इज समथिंग आई वॉन्ट टू डू, मेरा इंटरेस्ट ये, अभी इसके ऊपर मुझे अगर एक वेंचर स्टार्ट करना है, एक बिजनेस स्टार्ट करना है, एंड दैट इज वेयर द सेकेंड ऑप्शन कम्स इन, कैसे मैं एक प्रॉब्लम आइडेंटिफाई करूं विच इज वर्थ सॉल्विंग. एंटरप्रेन्योरशिप, स्टार्टअप, क्रिएटिंग अ वेंचर अगेन इज अ लाइफ लॉन्ग जर्नी. ऐसा नहीं है कि 1 साल 6 महीने में एक प्रोजेक्ट किया और उसको हम आगे बेच के आ जाएंगे. स्टार्टअप इज अ लाइफ लॉन्ग जर्नी, वेंचर इज अ लाइफ लॉन्ग जर्नी, एंड आप अपना टाइम, अपनी लाइफ वो चीज पे नहीं बिताना चाहोगे विच इज नॉट वर्थ सॉल्विंग. सो आइडेंटिफाइंग अ प्रॉब्लम, अ आइडिया विच इज वर्थ योर टाइम, एफर्ट, मनी एंड ऑल द एक्सपीरियंस सो फार दैट यू हैव. सो दैट इज बेसिकली द सेकेंड स्टेप विच इज आइडेंटिफाइंग एन आइडिया एंड देन क्रिएटिंग अ सोल्यूशन फॉर दैट. अगर उसके लिए सोल्यूशन बनाना है तो देन वेरी इंपॉर्टेंट थर्ड पार्ट इज वो कस्टमर कौन है जिसको वो प्रॉब्लम है. कितनी बार होता है कि हम सोल्यूशंस बना देते हैं, हम प्रोजेक्ट्स बनाते हैं, पर उसको किसके लिए काम आना है किसको पता भी नहीं होता. फॉर सिंपल एग्जाम्पल, इंजीनियरिंग में मेजॉरिटी ऑफ द टाइम हमारे पास स्टार्टअप्स बच्चे आते हैं और बोलते हैं, सर हमने ये मशीन, ये आर्डिनो यूज करके वी हैव क्रिएटेड अ वाटर पंपिंग मशीन, नाउ लेटेस्ट टेक्नोलॉजी बट डूइंग इट व्हाट, सेंडिंग वाटर, नीचे से पानी ऊपर चढ़ा रहे. सो व्हाइल यू आर सेइंग कि हमने इनोवेशन किया है, पर अल्टीमेटली वो एक मोटर का काम ही कर रहा है. सो और वो किसी को चाहिए नहीं, क्योंकि देर आर एग्जिस्टिंग लॉट ऑफ चीप सोल्यूशन अवेलेबल. सो वेरी इंपॉर्टेंट कि कस्टमर को क्या चाहिए, उसका क्या पेन पॉइंट है, उसको कहाँ दिक्कत आ रही है, उसको कहाँ स्ट्रगल है, और वो लाइफ में क्या चाहता है, एंड दैट इज योर थर्ड पॉइंट. एंड देन यू कनेक्ट बैक विथ प्रॉब्लम, कि आपने जो प्रॉब्लम आइडेंटिफाई करी है क्या वो कस्टमर से रिफ्लेक्ट हो रही है. सो दैट इज बेसिकली, यहाँ पे बहुत सारे ट्रायल्स होते हैं, यहाँ पे बहुत सारे एक्सपेरिमेंट्स होते हैं. नाउ थर्ड थिंग दैट यू सी, फोर्थ थिंग इज वेयर व्हाट वी विल डिस्कस टुडे, विच इज बिजनेस मॉडल. एंड दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट इन टर्म्स ऑफ हाउ विल माई वेंचर लुक लाइक, हाउ विल आई अर्न मनी, हाउ विल आई सेल माई प्रोडक्ट, हाउ विल आई डू माई marketing, what are the other things that are required. So that is what is business model, and we will do a detailed discussion today. And post that is validation. Abhi humne jo kaam kiya hai usko customer agar bolta hai ki yes, this is what I wanted and this is exactly the solution that I was looking for, to hamara validation ho jata hai, hamara proof ho jata hai ki humne jo solution banaya, humne jo problem identify kari hai, wo right hai. And then the final product comes into picture, which is your solution.
hope the entire journey is in a quick overview is clear. This is how the process should always be. Now, another very important thing, and majority of the time हमारे पास students आते हैं तो sir बोलते हैं, sir मेरे पास एक अच्छा idea है, an innovation है, उसको बस आप मुझे funding दे दो, I will make it happen. So I wanted to spend 2 minutes here to make you understand कि what are the 3 ingredients of a startup. एक startup करने के लिए, एक venture करने के लिए, new age innovation startup करने के लिए क्या क्या इंपॉर्टेंट चीजें हैं. एंड ऑफ कोर्स द फर्स्ट थिंग फर्स्ट इज द आइडिया एंड द प्रॉब्लम वर्थ सॉल्विंग, जो हमने पीछे बात करी है. इज इट गुड इनफ टू स्पेंड ऑल योर लाइफ इन टू दिस. सो दैट इज बेसिकली योर बिग आइडिया. देन वेरी इंपॉर्टेंट सेकेंड पॉइंट कम्स इज द कॉम्पिटेंट टीम. क्या आपके पास, क्या हमारे पास वो आइडिया को रियलाइज करने के लिए एक टीम है, सक्सेस कॉम्पिटेंट टीम है, जिसके पास स्किल्स है, एक्सपीरियंस है, या पैशन है, विजन है टू मेक दैट आइडिया फ्रूटफुल. सो बिग आइडिया, कॉम्पिटेंट टीम. थर्ड थिंग कम्स इज गुड प्लान. हमारे पास आइडिया आ गया, हमारे पास टीम आ गई, वे टीम बैठ के ब्रेनस्टॉर्म करेगी, डिस्कशन करेगी एंड will create a plan. आप जैसे आप कोई ट्रिप पे जाते हैं या कोई भी इवेंट करते हैं, उसके अंदर आप एक प्लानिंग करते हैं. सिमिलरली इफ आई हैव टू मेक दिस आइडिया, आई विल डू अ प्लानिंग एंड दैट इज बेसिकली योर बिजनेस प्लान, गुड बिजनेस प्लान. एंड द फोर्थ थिंग कम्स इज सफिशियंट मनी. ज्यादा पैसा नहीं चाहिए, कम नहीं चाहिए, इनफ टू मेक दैट आइडिया रियलाइज द ग्राउंड. नाउ इफ यू सी द 4 red circles, they are only 20% of the entire startup. What is very important, and if you see in the orange box in the middle, is execution. In my past 10 years, working with 100 plus startups, right from student startups, early stage startups, growth stage startup, with founders of over 18 years old and even 50 year old founder. I have seen all this. We have given them 30, 40, 50 lakhs. They had good idea. They had a good team. They made a good plan, but they were not able to execute it on the ground. And aap thoda bhi agar market mein ya news wagaira mein dekhte hain, there are every day, there are so many ideas that come out. And then next week, nobody knows them because they all failed. Because people, the team could not execute it. So very important. It's not about idea. It is important. It's not about money as well. We have given 30, 40, 50 lakhs per startups fail. It's all about how quickly and well you execute it. And of course, pandemics like COVID do come in picture. Economies change. So generous helping of luck. आपने अगर देखा होगा last 1 year में, there are so many edtech companies, education technology companies, online companies, online tools have become so big. India in the last 6 months have created so many $1 billion companies. And these are all due to COVID. So unko luck hua, but there are also bahut sari companies hain jo shut down ho gayi hain because they were traditional or manufacturing or were not ready for the online or digital scenario. So it's also about luck and the current scenario in the environment, and that also plays a lot of role. Okay, I will share this presentation, so don't worry about this. And this is quick. If I have an idea, how do I test it? So these are 7 tests for you to quickly analyze ki aapka idea, is it worth solving? So that is the slide talks about. Very important is, there are, if you are thinking, agar aap soch rahe hain ki mere paas ye idea aaya hai, please note,
there are minimum 10 people around the world thinking on the idea, on the same idea, or some of them would have already executed that idea. उन्होंने कहीं ना कहीं उसको अप्लाई भी कर दिया होगा, कोई काम कर रहा होगा, R&D कर रहा होगा, उसको आगे लेके भी गया होगा. तो ऐसा मत सोचिए कि मेरे पास जो आइडिया आया है वो किसी के पास नहीं आया है. अगर आपके पास आया है then there would be minimum 10 people otherwise who are also looking for that. तो how do I make sure कि मेरा आइडिया आगे काम करे, उसके लिए something is called as unique value proposition. As the word says, unique. मतलब आपके पास एक uniqueness होनी चाहिए जो उनके पास नहीं होगी शायद. अब वो uniqueness कैसे आती है? या तो आप product में innovation लाते हैं, आपके product या service या offering में कुछ enhancement, कुछ नए features या कुछ नई चीजें लेके आते हैं, या फिर आप altogether new technology से उसको solve करने की कोशिश करते हैं, या new way से उसको solve करने की कोशिश करते हैं, या फिर आप उसको लो कॉस्ट में लेके आते हैं. कुछ चीजें हैं जो बात बहुत महंगी है, आप उसको इंडिया में विद द पॉपुलेशन ऑफ 1.3 बिलियन, आप उसके लिए उसको लो कॉस्ट में लेके आ रहे हैं. सो यू हैव अ एंटायर 60% ऑफ योर पॉपुलेशन अवेलेबल फॉर यू. सो वो इसको क्या बोलते हैं, डिफरेंशिएटेड. हाउ डू यू डिफरेंशिएट फ्रॉम व्हाट इज देयर इन द एग्जिस्टिंग वर्ल्ड? And of course, with facts, with your experience, with your expertise, and also that customer wants. So that is basically your unique value addition or unique value proposition. Okay, this slide looks little complicated, but it is very easy, very easy. Let me give you a quick overview of. So, एक आपके पास आइडिया है, पर आइडिया आपके लिए नहीं है, किसी कस्टमर के लिए, राइट? नाउ अगर कस्टमर के लिए है तो कस्टमर की दो साइड्स में आपको देखना पड़ेगा. बीच में टारगेट ऑडियंस मैंने रखा है, आप देखेंगे अगर रेड में, सो देयर इज समथिंग कॉल्ड टारगेट ऑडियंस व्हिच इज अवर कस्टमर, जो जिसको हम हमारा आइडिया, हमारा सोल्यूशन देना चाहते हैं. नाउ ऑन वन साइड उसके पास सवाल है कि मेरे लिए क्या है इसमें, और ये एग्जिस्टिंग जितने भी सोल्यूशन है उसमें बेटर कैसे है, और थर्ड मैं आपको क्यों बिलीव करूं, व्हाई शुड आई ट्रस्ट यू, देर आर सो मेनी पीपल एंड देर आर सो मेनी ब्रांड्स, व्हाट हु आर यू. तो ये चीज को बैलेंस करना होता है. दिस कम्स थ्रू द टीम एक्सपीरियंस, मेंटर्स, एडवाइजर्स, योर फैकल्टीज, वो आपके लिए पूरा एक ट्रस्ट बिल्ड करते हैं. दिस कम्स फ्रॉम व्हेन यू टॉक टू देम कि आपके ये प्रॉब्लम्स थे उसको हम सॉल्व कर रहे हैं, इसलिए आपके लिए फायदेमंद है. ये डिफरेंशिएशन अभी हमने बात करी, जिसमें हाउ डू यू मेक योरसेल्फ यूनिक, कि ये कैसे बेहतर है फ्रॉम द एग्जिस्टिंग सोल्यूशन. सो दिस साइड इज ऑल अबाउट यू एंड योर टीम एंड योर प्रोडक्ट एंड योर ऑफरिंग. Now, on the other side, Indian customer, for example, are very, very typical kind of customer. बहुत सोच विचार करके वो कोई भी चीज को आगे करने की कोशिश करते हैं, unless it is an emergency. Emergency है तो भैया जो मिल रहा है वो 5,000, 10,000, 50,000 लग रहे हैं, let us take that. पर अगर emergency नहीं है तो वो they will, आप कोई भी एक t-shirt भी खरीदना है, कोई भी गैजेट खरीदना है, तो पांच प्लेटफॉर्म पे जाके देखेंगे उसकी प्राइस क्या हो रही है. सो इंडियन कस्टमर इज वेरी प्राइस कॉन्शियस. तो वो इट इज वर्थ फॉर मी. अगर आपका आइडिया है, आपने डिजाइन किया है, पर उसका प्राइस इतना हाई है, कस्टमर विल नॉट बाय इट. सेकेंड, आप हमेशा आप कोई भी चीज खरीदते हैं तो देखते हैं कि इसका कॉस्ट में इतना दे, इज इट गिविंग मी इनफ वैल्यू. 300 रुपए में कौन सी मूवी देखनी है प्री कोविड, कोविड से पहले की बात कर रहा हूं, 200, 250, 300 रुपए की एवेंजर्स की मूवी देखें या 200, 250 की सब हिंदी बॉलीवुड मूवी देखें. सो डिपेंडिंग ऑन उसमें से कितना वैल्यू आने वाला है वो आप
कॉस्ट उस हिसाब से दिया जाता है. और फिर आप एक रिस्क फैक्टर आते हैं, चलिए लेट मी ट्राई दिस, कितना ज्यादा क्या नुकसान होएगा. कोई नई मूवी आई है उस समय, कोई हॉलीवुड मूवी नहीं है, कोई गैजेट कोई इंटरेस्टिंग बिग स्टार मूवी नहीं आई है, तीन चार मूवीज आई हुई है अभी. मुझे आइडेंटिफाई ज्यादा क्या होगा, एक संडे जाएगा, 3 घंटे जाएंगे और 250 रुपए जाएंगे, राइट. दैट इज द रिस्क आई एम टेकिंग इन वॉचिंग अ न्यू मूवी विच डजंट हैव अ कुछ के अंदर कोई स्टार स्टार नहीं है, मेजर स्टार नहीं है, या कोई हॉलीवुड मूवी नहीं, राइट. सो वॉट इज द रिस्क ऑफ ट्राइंग दिस न्यू आइडिया. दैट इज ऑन द अदर साइड, दिस इज ऑल कस्टमर्स साइड. वो सोच रहा है कि ये नया प्रोडक्ट आया है, नया आइडिया आया है, उसके लिए उसके दिमाग में क्या क्या चल रहा है. सो ऑन वन साइड इट इज योर पार्ट इंटरनल, हाउ डू यू मेक इट बेटर. एंड ऑन द अदर साइड यू ऑल्सो हैव टू टैकल कि कस्टमर क्या सोचेगा, वो क्या क्या चीजें देखता है, प्राइस देखता है, एफर्ट देखता है, रिस्क देखता है. और फिर वो सोचता है कि यार एंड इफ यू डोंट बैलेंस दिस, या ये बैलेंस नहीं है, तो वो बोलेगा ये मेरे लिए नहीं है शायद. दिस इज द क्रक्स ऑफ योर आइडिया, दिस इज द क्रक्स ऑफ योर सोल्यूशन. सो इन्वेस्ट लॉट ऑफ टाइम इन असेसिंग द आइडिया, वेरी इंपॉर्टेंट. दिस इज अबाउट द टीम, आई एम नॉट गोइंग मोर इन टू द डिटेल, बट प्राइमरीली आपके पास एक थिंकर होना चाहिए, एक हसलर होना चाहिए, जो चीजें लाइक मार्केटिंग सेल्स चीजें कर सके ग्राउंड पे. और एक विजनरी होता है जो सोच सकता है, बिल्ड स्टफ. एंड थर्ड इज अ हैकर, बेसिकली द इंजीनियरिंग स्टफ. ये तीन रोल अगर होते हैं, जो सोच सकता है, लॉन्ग टर्म प्लानिंग कर सकता है, विजनरी. सेकेंड इज हसलर, आई कैन मेक थिंग हैपन, किससे बात करनी बोलो, मैं बात करके आता हूँ जाके, I will make things happen. And third is I will build. तो एक बनाता है, एक बेचता है, और एक सोचता है किस तरह से बनाना है. And then if you have this three combination, you have a good team, more the merrier. And this is very important. अगर आप early stage entrepreneur हैं, investors आपसे team के पहले, team का पहले देखते हैं. And this is from an investor perspective. These are the questions that they ask. You can go through them later when you are ready with your overall plan. And the third thing that we discussed was a good business plan. It's basically आपका एक road map है. आप आगे 6 महीने में, आगे 1 साल में, आप 2 साल में कैसे इसके ऊपर, इस idea पे, solution पे काम करेंगे, कैसे customers को reach out करेंगे. So that is basically the plan is all about, and very important. And this is abhi usually hamare paas bachche aate hain, students aate hain, bolte hain sir hamare paas idea aa gaya, mere ko 50 lakh chahiye ya angel investor chahiye. Aajkal angel investor ki bahut demand hai, and that is why I wanted to give you ki sabse pehle jo typical sequence hai, jo money flow hota hai startup mein, वो या तो आप खुद डालते हैं, फ्रेंड्स एंड फैमिली होता है, आप डालते हैं या आपके फ्रेंड से लेते हैं या फैमिली से लेते हैं, पेरेंट्स से लिया या हूएवर. अनदर एफ इज कॉल्ड फूल, विच इज बेसिकली गवर्नमेंट ग्रांट्स, इनक्यूबेटर ग्रांट्स, कॉम्पिटिशंस. बिकॉज वाई एम कॉलिंग देम फूल इज जस्ट अ वर्ड फॉर देम, बट बेसिकली गवर्नमेंट हैज सेड हमको ये प्रमोट करना है, हमको पता नहीं कैसे करते हैं, आप एंटरप्रेन्योर हो, आप करो, हम आपको पैसा दे रहे हैं एज अ ग्रांट. सो दैट इज बेसिकली द थर्ड कैटेगरी, एंड दैट इज द फर्स्ट टिपिकल सीक्वेंस. आपको पैसा अगर रेज करना है तो वहां से मिलेगा. आप उसके अंदर क्या क्या करते हैं, उसमें आप प्रोडक्ट डेवलप करते हैं, प्रोटोटाइप करते हैं, टेस्ट करते हैं, कस्टमर के पास जाते हैं, वो सब चीजें हो जाने के बाद एंजल इन्वेस्टर आता है, जो कि 50 लाख से लेके 1 करोड़ 2 करोड़ तक पैसा डालता है. फिर वेंचर कैपिटलिस्ट आते हैं, एंड देन देयर आर एन नंबर ऑफ अदर थिंग्स. ओके, सो दिस वाज अ क्विक ब्रीफ ऑन द स्टार्टअप जर्नी एंड व्हाट इज इंपॉर्टेंट. इफ यू हैव एनी क्वेश्चंस, पुट इट ऑन द चैट.
or in the Q&A session, we will take up at the end. Now, I am moving on to the second very important before we go into business model canvas. And you will realize why I'm talking about all this, because this is ये सब ये जितनी भी बातें हम कर रहे हैं ये धीरे धीरे बिजनेस मॉडल कैनवास की तरफ हमको लेके जा रहे हैं. जो हमने फर्स्ट स्लाइड देखी थी स्टार्टअप जर्नी की, वो धीरे धीरे उस तरफ बढ़ रहे हैं. सो हमने फाइंड योर फ्लो की बात करी, हमने आइडिया की बात करी विच इज प्रॉब्लम वर्थ सॉल्विंग, हमने कस्टमर की बात करी कैसे कस्टमर इम्पॉर्टेंट है उसको बैलेंस करके रखना पड़ेगा. Now you have identified, आपने कस्टमर आइडेंटिफाई कर लिया है कि पोटेंशियल कस्टमर ये है, आपने आइडिया आइडेंटिफाई कर लिया है, आइडिया मतलब आपका वैल्यू प्रोपोजिशन आइडेंटिफाई कर लिया. नाउ वेरी इंपॉर्टेंट इज आप देख सकते हैं स्लाइड पे कस्टमर सोल्यूशन फिट. ये कितनी बार होता है कि कस्टमर कुछ और चाहता है और आपका सोल्यूशन कुछ और दे रहा है, एंड देयर इज अ टूल to talk about customer solution fit. जो customer को चाहिए और जो हमारा offering है वो fit हो रहा है या नहीं, and that is what is called as value proposition canvas. हम बात करेंगे quickly उसके बारे में, अभी ज्यादा detail में नहीं करेंगे, but आपको एक overview देने के लिए कि how you have to think. आपको customer को हमेशा वो बोलते हैं ना long time सालों से बोला जा रहा है कि कस्टमर इज द किंग, एंड यू विल रियलाइज हियर इट इज ट्रू इन एनी बिजनेस कस्टमर इज द किंग. सो ऑल योर वेंचर ऑल योर स्टार्टअप ऑल योर इनोवेशन शुड रिवॉल्व अराउंड कस्टमर. आप कस्टमर को क्या बेनिफिट दे रहे हैं आपके प्रोडक्ट से सर्विस से कि कस्टमर आपके पास आएगा इज बेसिकली योर वैल्यू प्रपोजिशन. मैं Amazon को छोड़ के Flipkart के पास क्यों जाऊं, Flipkart मुझे क्या बेनिफिट दे रहा है? या आपने अभी क्रेड के बारे में सुना होगा, everyone is talking, IPL में क्रेड का इतना प्रमोशन हो रहा है, एवरीडे देर आर जैकपॉट. नाउ मैं हमेशा से क्रेडिट कार्ड पेमेंट कर ही रहा हूं, तो मैं क्रेड पे जाके क्रेडिट कार्ड का पेमेंट क्यों करूं? तो देर आर क्रेड पे क्रेड ने उन्होंने बहुत सारे बेनिफिट्स लिस्ट किए हैं कि भैया तुम क्रेडिट कार्ड का पेमेंट तो कर रहे हो पर क्रेड पे करोगे तो तुमको एडिशनल क्रेड कॉइन्स मिलेंगे, जैकपॉट खेलोगे, तुमको कूपन्स मिलेंगे, वाउचर्स मिलेंगे, यू कैन ऑल्सो डू परचेजिंग ऑन द क्रेड प्लेटफॉर्म. सो एवरीवन इज गोइंग टू द क्रेड प्लेटफॉर्म. आईपीएल में अगर आप लोग वॉच कर रहे हैं तो इट इज वन ऑफ द बिलियन डॉलर कंपनी विच इज प्रोमोटिंग इट्स ब्रांड. सो वो बेनिफिट्स क्या है जो आपको जो कस्टमर को उधर लेके जाएंगे इज वॉट इज बेसिकली योर वैल्यू प्रोपोजिशन. एंड दिस इज द वर्ल्ड एवरेज. 72% ऑफ द न्यू प्रोडक्ट इनोवेशंस फेल टू डिलीवर कस्टमर एक्सपेक्टेशन. कस्टमर को क्या चाहिए, हमारा प्रोडक्ट क्या दे रहा है, there is a 72% mismatch and 72% product fail and only 28% make it. Usme se 10% 5% successful hote hain. So this is a very very serious issue and that is why spending so much time on this. Bahut simple hai, कॉमन सेंस है, लॉजिकल है. अगर आप इसको समझ लें तो बहुत एज अ कस्टमर अपने आप को देखिए आपको क्या चाहिए. राइट, आई वॉन्ट व्हाइल आई एम पेइंग क्रेडिट कार्ड अमाउंट आई वॉन्ट सम बेनिफिट्स. तो वो मेरे को क्रेडिट सो जॉब क्या हो गया, क्रेडिट कार्ड पेमेंट करना है. नाउ देर आर एन नंबर ऑफ वेज वी कैन पे क्रेडिट कार्ड पेमेंट. नाउ उसमें पेन्स क्या है, व्हाट आर द पेन्स कि क्रेडिट कार्ड का पेमेंट करना है. सिंपली आई गो टू माय क्रेडिट कार्ड प्लेटफॉर्म एंड आई पे थ्रू डेबिट कार्ड और नेट बैंकिंग और एनी अदर वे.
कोई फन नहीं है, कुछ भी नहीं है. वेल देर इज नो पेन, बट उससे मुझे कुछ मिल नहीं रहा है. क्रेड ने सोचा अगर आप, अगर आप पेमेंट कर रहे हो तो आपको क्या चाहिए. तो कस्टमर्स के पास गए, उन्होंने बोला ठीक है मुझे कुछ बेनिफिट्स मिल जाए, कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट्स मिल जाए, बिकॉज एज इट इज आई एम मेकिंग 30, 40, 50, 1 lakh ऑफ पेमेंट और वो उसका कुछ बेनिफिट ना क्रेडिट डेबिट कार्ड में मिलता है ना नेट बैंकिंग में मिलता है. सो क्रेड ने कस्टमर को जाना, कस्टमर को पहचाना, उसके क्या रिक्वायरमेंट है, उसके क्या पेन पॉइंट्स है, उसके क्या वो क्या चाहता है, वो समझने की कोशिश करी यहाँ पे कस्टमर सेक्शन में. एंड देन ही क्रिएटेड अ प्रोडक्ट विच इज मैचिंग द कस्टमर जॉब पेन एंड गेन्स. उसने बोला आप मेरे प्लेटफॉर्म पे आइए, आपका जो साइकिल जो आप मिस कर जाते हो, क्रेडिट कार्ड पेमेंट आप मिस कर जाते हो, आपको याद नहीं रहता है कि आपका ड्यू डेट कब है, ड्यू डेट खत्म हो जाने के बाद में आपके ऊपर चार्ज लगता है, इंटरेस्ट लगता है, वो सब हम आप भूल जाओ, आप एक बार क्रेड पे साइन कर लो और वी विल डू एवरीथिंग फॉर यू, वी विल रिमाइंड यू. एंड बिलीव मी, जैसे ही ड्यू डेट आती है वो एक हफ्ते पहले से चालू हो जाते हैं, डू योर पेमेंट, व्हाट्सएप आने चालू हो जाते हैं, मेल आने चालू हो जाते हैं. एंड देन वेन एवर यू आर फ्री यू कैन क्विकली गो ऑन द क्रेड एंड इट्स अ वन स्टेप सोल्यूशन, जो आपका पेन रिलीफ हो गया. अच्छा, अभी खाली पेमेंट इश्यू नहीं था, अभी दूसरी चीजें भी थी जो क्रेड ने बोला, हम आपको एक्स्ट्रा बेनिफिट्स दे रहे हैं, कॉइन्स दे रहे हैं, आप उनके साथ जैकपॉट खेलिए, आप उनके साथ शॉपिंग करिए, आप उनके साथ डोनेट करिए. कोविड में अभी यू कैन इवन डोनेट दोस क्रेड कॉइन्स एंड देन दोस पेमेंट विल गो टू बाय ऑक्सीजन और अदर थिंग्स. सो दीज आर गेन क्रिएटर्स एंड कस्टमर इज हैप्पी, क्रेड इज हैप्पी एंड देयर इज अ विन-विन सिचुएशन. होप वैल्यू प्रोपोजिशन कैनवस इज स्लाइटली क्लियर. It's a day long workshop can be done on this, but I just want to give you an overview on what is a value proposition canvas and how do you create your value, unique value compared to the other solution that are available. And I'm not going into the details, but this is on the customer side, this is on the product side, this is your internal. This is the customer जो हमने बैलेंस करने की कोशिश करी थी, जो प्रीवियस स्लाइड में कस्टमर के बीच में, बेसिकली वहीं से डिराइव हुआ है वैल्यू प्रोपोजिशन कैनवास. ओके, द वेरी इंपॉर्टेंट, सो आई हैव ऑलमोस्ट स्पेंड 30-35 मिनट्स डिस्कस करने के लिए, कॉन्टेक्स्ट बिल्ड करने के लिए आपके लिए ऑन समथिंग विच इज कॉल्ड बिजनेस मॉडल. एंड the business model canvas is a tool to create business model. अपना business model क्या होना चाहिए, कैसे होना चाहिए, पैसा कहाँ से आएगा, customer कौन है, हमारी value proposition क्या है, हमारे partners कौन होंगे, हमारे channels क्या है, हम marketing कैसे करेंगे. So that is all is your business model. Now it is बहुत easy है business model बोलना, पर develop करना is equally a challenging task. तो उसके लिए एक टूल है विच इज कॉल्ड बिजनेस मॉडल कैनवास, विच हेल्प्स अस डिस्क्राइब कि हमारा बिजनेस मॉडल कैसे वर्क करता है. एंड ये टूल आपके लिए इंपॉर्टेंट ज्यादा है एज अ एंटरप्रेन्योर देन एनीवन एल्स. अगर हम एंटरप्रेन्योर हैं, वेंचर स्टार्ट कर रहे हैं, तो हमको पता होना चाहिए कि हमारा बिजनेस मॉडल कैसे काम करेगा. एंड दिस टूल हेल्प्स अस look at that. It's a plain big canvas which has 9 blocks which we will take one by one and understand ki ye 9 building blocks kaise kaam karte hain. Aur aap jaise abhi tak humne baat kari hai, these are sequential logical blocks hain ki sabse pehle hum क्या देखेंगे, उसके बाद कहां जाएंगे, उसके बाद क्या सीक्वेंस रहेगी. तो आप देखेंगे कि एक लॉजिक बिल्ड हो रहा है
इन बिल्डिंग अ बिजनेस मॉडल. सो कैनवस को इस तरह से प्लान किया गया है, ये 9 बिल्डिंग्स को इस तरह से प्लान किया गया है कि आप एक लॉजिकल सीक्वेंस फॉलो करके आपका ओवरऑल बिजनेस मॉडल क्रिएट कर सकते हैं. सॉरी, लेट्स लुक एट द 9 बिल्डिंग ब्लॉक्स एंड वी विल टेक अप कपल ऑफ एग्जाम्पल्स टू मेक यू अंडरस्टैंड एंड आई विल ऑल्सो रन अ वीडियो टू गिव यू एन ओवरऑल अंडरस्टैंडिंग अगेन. सो लेट अस फर्स्ट ऑफ ऑल लुक एट द 9 ब्लॉक्स. क्या क्या ब्लॉक्स है पहले वो देख रहे थे अपन. देखिए, हर एक टूल के अंदर सबसे पहले आप कोई भी टूल अगर स्टार्टअप रिलेटेड देखेंगे वो दैट विल ऑलवेज स्टार्ट विथ कस्टमर. आपको प्रॉब्लम वर्थ आइडेंटिफाई करनी है वो कस्टमर से चालू होएगा. आपको वैल्यू प्रोपोजिशन क्रिएट करनी है वो कस्टमर से चालू होएगा. आपको बिजनेस मॉडल डेवलप करना है कस्टमर से होएगा. आपका फाइनेंशियल मॉडल क्रिएट करना है, कॉस्ट प्रॉफिट लॉस, वो कस्टमर से चालू. सो एवरीथिंग इन अ स्टार्टअप, एज आई सेड, कस्टमर इज द किंग, स्टार्ट्स विद कस्टमर. सो कस्टमर सेगमेंट को आइडेंटिफाई करना वेरी इंपॉर्टेंट. किसके लिए आप कर रहे हैं, क्यों कर रहे हैं, उसको क्यों चाहिए, क्या उसके पेन है, क्या उसको बेनिफिट्स मिलने वाले हैं. एंड दैट इज व्हाई आई स्पेंड लॉट ऑफ टाइम ऑन दैट स्लाइड. वो जो सीसॉ वाला स्लाइड था जहां पे आपका टारगेट ऑडियंस, टारगेट कस्टमर था और उसको आपको कैसे बैलेंस करना है. सो फर्स्ट थिंग फर्स्ट, फर्स्ट ब्लॉक इज ऑन द कैनवास इज कॉल्ड कस्टमर सेगमेंट. सेकेंड ब्लॉक इज कॉल्ड वैल्यू प्रोपोजिशन. नाउ हमने अभी वैल्यू प्रोपोजिशन की बात करी, अच्छे से डिटेल में आइडेंटिफाई किया कि आप कैसे अपना यूनिकनेस निकालेंगे. हमने क्रेड का एग्जाम्पल लेके उसको समझा. सो दैट इज वाई आई बिल्ट, आई वॉज स्पेंडिंग सो मच टाइम. सो कस्टमर एंड देन आपका प्रोडक्ट, आपकी ऑफरिंग, विच इज योर वैल्यू प्रोपोजिशन. इफ यू लुक एट द डायग्राम ऑल्सो, दिस इज योर कस्टमर, दिस इज योर प्रोडक्ट. नाउ कस्टमर इज लुकिंग एट योर प्रोडक्ट, यू आर ऑल्सो लुकिंग एट द कस्टमर. देर इज अ गैप इन बिटवीन. नाउ हाउ डू यू फिल दैट गैप इज बेसिकली योर नेक्स्ट बिल्डिंग ब्लॉक, विच इज योर चैनल. कैसे आप वो प्रोडक्ट को कस्टमर तक लेके जाएंगे. हाउ डज यू रीच टू योर कस्टमर सेगमेंट इज बेसिकली योर चैनल. नाउ कस्टमर को आपने प्रोडक्ट पहुंचा दिया, कस्टमर वो प्रोडक्ट को यूज करने लगा, आप जानना चाहते हो उससे कि भाई आपने जो प्रोडक्ट हमने आपको भेजा है, आर यू सेटिस्फाइड, आर यू नॉट सेटिस्फाइड, आपको अच्छा लगा नहीं लगा, क्या कोई फीडबैक है, क्या आप हमको कुछ जानकारी देना चाहते हैं, या फिर आप अपने प्रोडक्ट को इम्प्रूव करना है तो उनसे कुछ डिटेल्स लेना चाहते हैं जो जो आपको मदद करेगा कि प्रोडक्ट में कैसे एनहांसमेंट लेके आए. सो दैट इज बेसिकली योर नेक्स्ट स्टेप, विच इज कस्टमर रिलेशनशिप. हाउ डू यू बिल्ड दैट रिलेशनशिप एंड वॉट डू यू वॉन्ट टू डू विद दैट रिलेशनशिप इज योर फोर्थ बिल्डिंग ब्लॉक, विच इज कस्टमर रिलेशन. पर्सनल है, ऑटोमेटेड है, आप उनको कॉल करेंगे या अमेजोन पे आपसे पूछा जाता है इसको कितना, ये प्रोडक्ट को आप क्या रेटिंग देंगे, या फिर प्लीज पुट इन योर कॉमेंट्स एंड सो एंड सो फोर्थ. सो दैट इज योर कस्टमर रिलेशनशिप. सो दिस इज बेसिकली वन साइड ऑफ द ब्लॉक, वन साइड ऑफ द कैनवास विच गेट्स कंप्लीट. कस्टमर साइड का कंप्लीट हो गया है. आप कस्टमर इधर है, प्रोडक्ट इधर है, उसको आपने पहुंचाया और आप उनसे जानना चाहते कि आपका रिलेशन उनसे मेंटेन रखे ताकि वो बार बार आपसे प्रोडक्ट मंगाता रहे. सो दैट इज वन साइकिल ऑफ ऑन द फोर बिल्डिंग ब्लॉक्स ऑफ कैनवास. होप इट इज क्लियर. प्लीज इफ यू हैव डाउट्स डू आस्क and put in your questions in the Q&A box. Now, ये तो clear हो गया customer को identify करने के लिए हमने बहुत सारी मेहनत करी पीछे. Now, इसको बनाने के लिए, product को बनाने के लिए बहुत सारी मेहनत करनी पड़ती. इतना easy नहीं है कि product हमने बस खाली यहाँ पे एक box रख दिया और वो बन गया.
So the next building blocks is all about the backend work that you will do in making the product. So let us look at those building blocks. Okay, आपने product पहुंचाया, आपने customer relationship establish किया, customer ने आपको पैसा दिया, उससे आपका revenue आ गया. So once this cycle gets complete, you get revenue in your bank account. Revenue का मतलब ये नहीं है profit आया है, revenue का मतलब है आपके business में transactions चालू होने चालू हो गए, आपके business में पैसा आना चालू हो गया. Profit कैसे आएगा अभी हम देखते हैं. So revenue हो गया. Now let us go on the right and left hand side, my left hand side, your which is basically the building of the product. Product build करने के लिए आपको resources चाहिएंगे, आपको assets चाहिएंगे, आपको material चाहिएगा. So what are those key resources? वो आप यहाँ पे list down करते हैं. Then you go to key activities. अगर ये product बनाना है तो मुझे क्या manufacturing setup करना पड़ेगा या मुझे outsource करके चीजें बनवानी पड़ेगी. मेरे को ये product create करना है तो codes लिखने पड़ेंगे अगर platform है तो, या so and so forth. अगर agriculture product है तो जाके farming करनी पड़ेगी, farmers को involve करना पड़ेगा. So whatever activities that I have to do, I will do here. So what are my key resources and what are my key activities? And then what are my key partners? There are few things that you will do internal. There are few things that you will do external. मतलब कुछ चीजें हैं जो आप खुद करना चाहोगे इंटरनली, आपकी टीम है, आपके पास कॉम्पिटेंसी है, आपके पास स्किल्स हैं, और कुछ चीजें हैं जो आप पार्टनर करेंगे, पार्टनर्स के साथ में करेंगे. सो दैट इज बेसिकली, एंड इट इज ऑलवेज सजेस्टिव दैट यू डोंट डू एवरीथिंग योरसेल्फ. यू सम ऑफ द थिंग्स इज योर कोर, यू शुड फोकस ऑन दैट. आपकी चीजें, आपकी स्किल्स जो है, सम थिंग्स आर दैट यू कैन पार्टनर, सम अदर पीपल आर वेरी गुड एट दैट एंड यू शुड पार्टनर विद देम. सो की पार्टनर्स. And this is the last part, which gives you the cost, all the cost that is incurred here. Just give me 2 minutes. An important call is coming. I'll just take 2 minutes and come back. Okay, so if you now see, there are 9 building blocks, and let me quickly do a quick revision here. पहले हमने देखा, आपने कस्टमर है, उसको प्रोडक्ट हमने डिजाइन किया है, वो देना है, और हमने एक रिलेशनशिप मेंटेन किया कस्टमर के साथ में. दिस एंटायर साइकिल गेव अस रेवेन्यू इनटू द सिस्टम. Now we go into the backend side, where how do we build this product? Now there are key resources that we would require: material, finance, team. So what are those? And then what are the activities we will have to do to make this happen? So that is designing the product, designing the offering. Some of the things you will do internally, some of the things you should or you may partner with other third party. So wo aap key partners mein aapke aa gaye. And in doing all these three things, you will incur cost. Manufacturing करना है, product बनाना है, engineers hire करने हैं, resources खरीदने, assets खरीदने, material खरीदना है, raw material खरीदना है, partners करने हैं, किसी को
चैनल पार्टनर बनाना है, किसी को लॉजिस्टिक्स पार्टनर बनाना है, जो भी करना है उनको पैसा देना पड़ेगा. सो दैट इज योर कॉस्ट. नाउ इफ यू सी द बॉटम लाइन, यहाँ पे आपका कॉस्ट आ गया और यहाँ पे आपका रेवेन्यू आ गया. एंड प्रॉफिट इज वॉट? रेवेन्यू माइनस कॉस्ट. एंड दिस मॉडल, दिस कैनवास गिव्स यू वेदर आपका बिजनेस प्रॉफिटेबल है, लॉस में है, और कुछ चीजें चेंज करने से क्या आप उनको प्रॉफिटेबल बना सकते हैं अगर लॉस में है. सो दिस इज एन इंटरनल एक्सरसाइज. आपको ये 9 बिल्डिंग ब्लॉक्स में आप ये दो को छोड़ने के अलावा ये चीजों में आप जो भी अप एंड डाउन करेंगे, यू विल गेट अप्स एंड डाउन हियर इन द बॉटम पार्ट ऑफ इट. एंड दैट विल डिसाइड आपका कॉस्ट बढ़ा तो प्रॉफिट कम होएगा, लॉस में जाएंगे. आपका रेवेन्यू बढ़ा तो यू विल प्रोबेबली हैव प्रॉफिट्स. सो दैट इज योर बिजनेस मॉडल. दैट इज वॉट इन्वेस्टर्स आस्क, दैट इज वॉट एनी वन वुड आस्क कि आपका बिजनेस मॉडल कैसे काम करता है. अल्टीमेटली एवरी वन इज लुकिंग एंड यू शुड ऑल्सो बी लुकिंग एट मेकिंग प्रॉफिट्स इवेंचुअली, राइट? सो होप दिस इज क्लियर. लेट अस क्विकली टेक एग्जाम्पल ऑफ, हमने क्रेडिट का एग्जाम्पल कि हमने पुराना पहले वाला वैल्यू प्रोपोजिशन देखा. आई विल टेक एग्जाम्पल ऑफ लिंक्डइन एंड हेल्प यू एक्सप्लेन ईच ऑफ द बिल्डिंग ब्लॉक्स. सो लिंक्डइन के कस्टमर सेगमेंट्स क्या है, लेट अस स्टार्ट फ्रॉम देयर. होप एवरी वन नोज वॉट लिंक्डइन इज एंड इज यूजिंग, सो दे विल हैव अ गुड बैकग्राउंड. सो लेट अस लुक एट द कस्टमर सेगमेंट, इंटरनेट यूजर्स, recruitment agencies, lot of advertisers and marketeers, and developers. Developers create their apps and everything on the LinkedIn, and LinkedIn platform is available to the developers. Now for each of the customer segment, LinkedIn ke paas mein uska value proposition hai. If you see yellow internet user, then internet users kya chahte hain? उनका प्रोफेशनल आइडेंटिटी बन जाए और उनका प्रोफेशनल नेटवर्क बन जाए. सो दैट इज दिस. रिक्रूटर्स क्या चाहते हैं कि उनको अच्छा टैलेंट मिल जाए. सो दैट इज व्हाट रिक्रूटर्स वांट. एडवर्टाइजर्स क्या चाहते हैं, अच्छी ऑडियंस मिल जाए उनको, वेयर दे रेलेवेंट ऑडियंस बेसिकली. एंड डेवलपर्स क्या चाहते हैं कि उनको लिंक्डइन प्लेटफॉर्म मिल जाए फॉर देयर APIs for their widgets and other things. So content writing and all that. Hope it is clear. Customer segment से हमने चालू किया. Individually हर एक का value proposition क्या है. Now how do LinkedIn provide this value proposition? कैसे वो customer के पास लेके जाता है? तो हम उसके channels देखेंगे. LinkedIn has a website, app, and there is a sales team. Sales team है on the field which connects the users with the value proposition or with the platform. And how do the relationship is maintained? Same side network effect. Basically, internet user, more internet users ko leke aate hain. Ya phir these internet user also get effect, network effect by wo unko, recruiters unko touch kar sakte hain. एडवर्टाइजर्स इंटरनेट यूजर्स को आइडेंटिफाई और रीच आउट कर सकते हैं, या डेवलपर्स दीज इंटरनेट यूजर्स के लिए डेवलप कर सकते हैं. सो सेम साइड एंड क्रॉस साइड नेटवर्क इफेक्ट. नेटवर्क इफेक्ट का मतलब होता है आपने यूज किया है एंड आप इसको 10 अदर यूजर्स को यूज करने के लिए बोलते हैं, एंड दैट इज हाउ दे इंक्रीज देयर कस्टमर बेस एंड देयर कस्टमर रिलेशनशिप्स and basically referral and everything. So that is your customer relationship. Now let us look at the backend side. Idhar se revenue aa jayega inko, inka free offerings hai, premium hai, hiring solutions ke liye recruitment agency pay karti hai LinkedIn ko, marketing solutions ke liye marketing agencies pay karti hai. So that is how they get their revenue. Now key resources, there has to be a full-fledged platform, that this is basically a LinkedIn platform.
and key activities to develop the platform. Key partners, so they have their own data center partners, they have their content providers who are not, मतलब वो उनके लिए full time काम नहीं करते, तो उन्होंने उनके साथ partnership कर दिए, उन्होंने data center के लिए जो भी उनका cost होता है वो उनको pay करते हैं, और content providers to create the content on the platform. And that is what their cost structure is. Hosting, marketing, sales, product development, administrative, and now once you do all this maths and you will see if the revenue is more than cost, then you are in the profitable sector. Hope this is clear. Similarly, this is a business model canvas for Facebook. More or less same, where the customer segments are internet users, developers, and all. Value proposition is different here. They want to connect with friends, discover, reach everything. And advertisers want to reach to the relevant context and relevant users. And developers wants to create personalized. So you have your games, you have your other things that come on the Facebook. So that is basically done by the developers and the rest of the things. So that's basically all about business model and business model canvas. And these are some parting end of the session, this thing. Entrepreneurial journey is tough, but is very satisfying. बहुत ऐसा नहीं है कि आप free होते हैं, आप 24/7 work कर रहे हैं इसमें, अगर आप entrepreneurship कर रहे हैं तो. So basically, it is tough, but it is very, very satisfying because you are doing what you love to do. And there are things that you should think about very carefully. बहुत सोच समझ के ये चीजें सोचनी पड़ती हैं if you are starting your entrepreneurial journey. And believe me, once you start, there is no stopping. Then it is up to you how big you want to take it forward. And as I said, getting there is hard, and beginning is the very important thing. So once you have started, then there is no stopping. पर जो स्टार्ट करना है वो ही सबसे बड़ा डिसीजन है, वो ही सबसे बड़ा टास्क है. सो वेरी इंपॉर्टेंट टू जस्ट स्टार्ट एंड देन वील फिगर आउट द थिंग्स ऑन द वे. सो जैसे आपने रीड हॉफमैन का नाम सुना है या नहीं सुना है, बट रीड हॉफमैन इज द को फाउंडर ऑफ लिंक्डइन, एंड इन इज एज ही सेज कि एंटरप्रेन्योरशिप इज लाइक जंपिंग फ्रॉम द क्लिफ. एक माउंटेन से आप पैराग्लाइडिंग कर रहे हैं और उसमें से आपने जंप कर दिया है. यू डोंट नो व्हाट विल हैपन, आपको पता नहीं है कि आप नीचे पहुंचोगे या नहीं पहुंचोगे, पर आपने जंप कर लिया है. नाउ आप जंप करने के बाद में यू डिसाइड हाउ वेल डू यू वॉन्ट टू रीच ऑन द ग्राउंड, कैसे आप अच्छे से सुरक्षित ग्राउंड पे पहुंचना चाहते हैं, वो ऑन द वे आप डिसाइड करते हो. एंड दैट इज व्हाट इज एंटरप्रेन्योरशिप. वो जो एड्रेनल रश आता है वो जंप करने के बाद ही आएगा. सो दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट हियर. एंड दैट्स ऑल अबाउट द सेशन, एंड विल टेक अप क्वेश्चंस इफ यू हैव. एंड थैंक यू सो मच. Thank you so much, sir. So we have questions that how likely will it be that I can get a venture capital financing? Very likely, provided you do the rest of the things that we discuss. Very in the way that we want to, the venture capitalist is looking for. Today, to be very honest, we have 10, 15 Deepak here as good connect with 10, 15 angel investors and venture capitalists. The problem is they're not getting good ideas, verified ideas, dedicated and committed teams. But
if you have good ideas, if you have validated ideas, and if you are ready to execute, go on it and work on it, there is ample amount of money that is available in the market ready to spend. So it's not about getting to the venture capitalist. It's all about how well you present and how well you execute the idea. So what are the biggest mistakes made by startup business? Good question. Lot of mistakes. And the very first mistake is not talking to the customer, not understanding the customer. Kabhi room se bahar jaake ya office se bahar jaake ya apne surrounding se bahar jaake agar startup customer se baat nahi kar raha hai to understand his or her pains, that's the biggest mistake any founder would make. And we have ample examples where companies like Google, companies like aapne Segway ka naam suna hoga, aapne Motorola ka naam suna hoga, they have made such mistake jinme unhone customers se baat nahi kari and customers se interact nahi kiya aur unhone products bana diye. And that is the biggest mistake any startup would make and are making today. Thank I you think so here much. We can share the example of Nokia because everybody can relate it. Yes. Yeah, they were the market leader, but just because one minute, they were out from the game. Correct. Because they have not done the market survey. But what is the actual need of the they customer? They have not interacted with Correct. The customer. Simple. Right. Because people were ready to move to Android, but Nokia was not ready for it. So that was the biggest mistake they did, and they were out. But now they are come back and they are using Android as a platform again. I request all the participants, is there any questions? Please ask the question. Free to ask the questions regarding startups and the business canvas model. Deepti ma'am? Yes. I think there is no questions. I think sir has explained very well. Just because of that, actually today, it's an eye-opener session basically. जो मेरे को लगा actually sir, जो हम feel करते हैं as a teacher भी कई बार हम अगर उस point of view से देखें तो जो आज आपने 9 blocks बताया it's a very important part. अगर initial level पर हम इन 9 ब्लॉक्स पर अगर फोकस करें तो डेफिनेटली बच्चा उसमें जाए. मुझे कहीं ना कहीं लगता है कि आज स्टूडेंट्स ने ये चीज जरूर ली होगी कि किस तरीके से हमें अपने बिजनेस मॉडल को सोचना है, क्योंकि शायद अभी हम उस वे में या राइट ट्रैक में बच्चे नहीं थे. और नेक्स्ट टाइम डेफिनेटली मैं एक बार जरूर आपका सेशन हम लोग दीपक सर की हेल्प से दोबारा अरेंज करेंगे और दैट टाइम बहुत सारी क्वेरी होंगी और बच्चा अपना मॉडल भी रखेगा आपके आगे और बताएगा उसके अंदर कि क्या क्या प्रॉब्लम्स या किस तरीके से और उसमें आगे जाना है. नाउ द टाइम एक्चुअली सर इट्स अ आई ओपनिंग सेशन, मेरा ये मानना है, क्योंकि बच्चों को अभी इतनी डेप्थ में ये चीज नहीं पता थी. फ्रेंकली स्पीकिंग एज अ टीचर्स हम लोगों को भी ये नहीं पता थी कि दीज आर दी 9 स्पेशल ब्लॉक्स की जिसके थ्रू हम एक बिजनेस मॉडल अपना किस तरह से क्रिएट कर सकते हैं. तो वो चीज मुझे बहुत अच्छी लगी, आपने जिस तरह से उस चीज को एक्सप्लेन करा, इट्स अ वंडरफुल थिंग. और बच्चों के लगातार मैसेज आ रहे हैं, इवन मेरे व्हाट्सएप पर भी आ रहे हैं, मैम थैंक यू फॉर दिस नाइस सेशन, और अब नेक्स्ट टाइम हमारे दिमाग में अगर इससे रिलेटेड कुछ होगा तो हम जरूर पूछेंगे. तो इट्स अ वंडरफुल थिंग फॉर द अचीवमेंट ऑफ दिस वर्कशॉप. तो इट इज वेरी नाइस, थैंक यू. ओके, एक्चुअली देयर इज वन क्वेश्चन इन माय माइंड आल्सो. सर कई बार ऐसा होता है हम लोग बिल्कुल सोचते हैं, कई बार प्लानिंग करते रह जाते हैं, लेकिन अगर हम उसको प्रॉपर एग्जीक्यूशन में नहीं लाते हैं तो शायद ये भी चांसेस ऐसे होते हैं क्या कि बिजनेस हमारा फेल हो जाता है अगर ऑन टाइम अगर हम उस चीज को नहीं लॉन्च कर पा रहे हैं? एब्सोल्युटली एब्सोल्युटली. सी द मोर
सर एंड दैट इज वेयर अभी जितना भी न्यू कॉन्सेप्ट आप जो आता है दैट इज कॉल्ड लीन मेथोडोलॉजी लीन स्टार्टअप जिसको हम बोलते हैं उस पे क्विकली आप डिजाइन करिए क्विकली आप टेस्ट करिए एग्जीक्यूट करिए वैलिडेट करिए सो डिजाइन यू सेड वन वर्ड टेस्टिंग अभी आपने टेस्टिंग के ऊपर बोला तो मेरा ये है कि टेस्टिंग के लिए क्या नियर बाय अपने जो नियर बाय एरिया है वहां पर क्योंकि सबसे पहले आपने कस्टमर रिलेशनशिप की बात की थी इसमें तो सबसे पहले हम ट्राई करें कि अपने नियर बाय जो एरिया है उसमें उसको टेस्ट करें या फिर ऑन द वर्ल्ड इज फ्लैट अभी वर्ल्ड इज फ्लैट आपको जहां से भी आपका पोटेंशियल टारगेट कहीं पे भी है यू कैन रीच आउट टू देम नियर बाय में है आपका पोटेंशियल टारगेट कस्टमर नियर बाय में जाइए इंटरनेट पे है इंटरनेट पे करिए फोन पे है फोन पे करिए एनीवेयर सो वर्ल्ड इज फ्लैट टुडे एंड एवरीवन इज अवेलेबल डिजिटली एंड एवरीवन अंडरस्टैंड डिजिटल सो माय सजेशन इज कि नियर बाय तो करिए ही करिए प्लस आइडेंटिफाई अदर एरियाज एज वेल सो टू हैव अ कंप्लीट अंडरस्टैंडिंग कुछ चीजें जो भोपाल में काम करती हैं कुछ चीजें जो अहमदाबाद में करती हैं कुछ चीजें जो मुंबई में एप्लीकेबल है बट हैविंग अ ओवरऑल होलिस्टिक व्यू इज वेरी इंपॉर्टेंट बट इफ यू आर स्टार्टिंग फ्रॉम भोपाल मेक सेंस टू स्टार्ट फ्रॉम भोपाल ओके थैंक यू सर एनी अदर पैनलिस्ट इफ देयर इज एनी क्वेश्चन तो प्लीज आस्क Ma'am, I go through the chat box. There is a lot of that wonderful session. Thank you so much. That was eye-opening session. But students are saying that we did not get the depth of that because they are not willing to grasp that much what sir has taught. Exactly. That's why in the next session, definitely they will ready with the questions. It's just the initial steps, sir, for the student. Sure. No, makes sense because अभी एक बार उनको पूरा overall context देना था, understanding देना था, and overall cycle कैसे काम करता है वो बताना था. Now they know that these are the things that they have to do. आप जाइए काम करिए अपने ideas पे काम करिए, apply करिए इसको, and then you will have n number of questions. And happy to come back and connect with everyone to do a question answer round. Exactly. Sir, capital I think is a very big drawback of the startup क्योंकि बच्चे वही arrange नहीं कर पाते और उसके लिए सबसे ज़्यादा face करते हैं venture capital. जैसे मैंने बोला and every day I interact with 15-20 startup students. Everyone ask only for finance. Everyone ask कि हमको sir funding दिला दीजिए. Again I am saying funding मिल जाएगा. Important is not funding. Important is आप पहले identify करिए कि आपने जो problem worth identify करिए कि वो worth है. Have you tested it with customers? उसमें कोई पैसा नहीं चाहिए. And if we have enough reasons to believe by the customer, उनके insights हैं, उनके facts हैं, उनके evidences हैं कि ये problem worth solving है. There is ample amount of money that is available. Okay, ma'am, shall we go for the credentials of winding up the session with your permission? Yes. Okay. Sir, thank you so much for it's an eye-opening session on the business canvas model. Without wasting much time, I request Dean of Faculty of Commerce, Dr. Deepti Maheshwari, ma'am, to state vote of thanks. Ma'am, over to you. Thank you. Thank you, Seema, ma'am. Good afternoon to all. And today's eminent speaker, Ankit sir, I am extended my gratitude to Ankit sir for delivering a very wonderful session and very nice session. Sir has explained very well regarding the startup journey and which type of problems they were facing. And the same with the 9 blocks of model, it's a fantastic model. Sir has explained very well. And thank you to all panelists and a special thanks to Dr. Deepak for arranging this type of session. And next time, definitely it's an eye-opening session. Initial, I have already said this word. Next time, we will again arrange this type of session for our student with the lots of query. If they are
थिंक या दे हैव मतलब वन ड्रीम विद अस, तो फिर डेफिनेटली कहीं ना कहीं वो चीज बहुत इम्पैक्टेबल भी होती है. तो आई थिंक उस टाइम पीरियड पे बच्चों के दिमाग में जो क्वेश्चंस आए, हम उनका उस टाइम पीरियड पे सर से जरूर एक बार इंटरेक्शन कराएं, ये दीपक सर से भी मेरी रिक्वेस्ट है, जिससे कि बच्चों के दिमाग में ये जो क्वेश्चंस आते हैं रिगार्डिंग दी नाइन ब्लॉक्स स्पेशली, तो उससे रिलेटेड बच्चे अपने कैनवास को पूरा कर पाए. फर्स्ट ऑफ ऑल इट्स अ वेरी नेसेसरी कि आप अगर कोई बिजनेस सोच रहे हैं तो उसका कैनवास को किस तरीके से आप एक सिस्टमैटिक वे में ले सकते हैं, कैसे उसकी स्ट्रैटेजिक प्लानिंग कर सकते हैं, मार्केट में किस तरीके से जा सकते हैं. सर हैज एक्सप्लेन very well, and thank you to all deans and HODs and other faculty members or dear students for participate in this event, in this webinar. Definitely it will be fruitful to all of you, or next time we will meet again with the lots of questions with the Ankit sir. Thank you so much. Thank you. Yeah. Thank you so much, ma'am. Thank you all very much. All the best. I requested to please yeah. fill the feedback form. Please fill the feedback form. It's a very necessary. Before leaving, please fill the feedback form. It's in on the chat box. Ma'am, shall we leave now? Thank you.